रियासत तेलंगाना की अवाम की नजरें हल्का असेंबली मंगूर पर टिकी हुई है, जहां रियासत का सबसे महंगा इलेक्शन की आज गिनती जारी है। जी हां, हल्का असेंबली मंगूर के ज़मीनी इंतखाब के वोटों की गिनती जारी है। अभी तक 5 राउंड मुकम्मिल हो चुके हैं। टीआरएस उम्मीदवार 1531 वोटों से 5वें राउंड की गिनती के बाद आगे चल रहे हैं। एक इत्तला के मुताबिक बीजेपी उम्मीदवार कोमट रेड्डी राजगोपाल रेड्डी काउंटिंग सेंटर से बाहर निकल गए हैं, क्योंकि टीआरएस उम्मीदवार 1500 वोटों से ज्यादा आगे जा रहे हैं। इस मौके पर कोमट रेड्डी राजगोपाल रेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि चोटुप्पल से जितने वोटों की अक्सरियत की इन्हें तौक़े थी, इतने वोट हासिल नहीं हो सके हैं। अलबत्ता उन्होंने अभी भी अपनी कामयाबी की उम्मीद जाहिर की है। वाज़ेह है कि इस इलेक्शन पर भारी रकम खर्चा हुई है। यहाँ बीजेपी ने एड़ी चोटी का जोर लगाया है।